अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है बारात। मैं आज अपने किचन में आलू प्याज पकौड़ी बना रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने आधा चम्मच गरम मसाला लिया है, 1 चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच नमक और ये 3 से 4 मिर्च कटी हुई। यहाँ पर हमने धनिया को भी चॉप कर लिया है बारीक बारीक। ये हमने एक बाउल में बेसन लिया है कटोरी में। ये हमने आलू प्याज को मिक्स कर लिया है कट करके। यहाँ पर हम आधा गिलास पानी का भी इस्तेमाल करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। हमने बेसन को एक बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें हम सब मसाले ऐड कर देंगे। अब इसमें हम धनिया भी ऐड कर लेते हैं और मिर्च भी। अब हम हल्के पानी से इसका बैटर बना लेंगे। बहुत कम पानी से हमें बैटर बनाना है। देखिए इस तरीके से। अब इसमें हम आलू प्याज डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरीके से। ये हमारा बैटर तैयार हो चुका है। पकौड़े बनाने शुरू करते हैं।